बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कैसे हो। उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन देंगे कि ये सामने जो है ये 100 जानवरों के लिए शेड बना हुआ है। टोटल ये डेयरी फार्म जो है इसका टोटल मतलब अगर कोई बंदा ये तैयार करना चाहता है तो 100 जानवरों के लिए उसका टोटल ख़र्चा जो है वो कितना आएगा। दोस्तों इस वीडियो में एक एक चीज़ का आपको खर्चा दिखाएँगे और इसके लिए कितनी जगह होनी चाहिए। तो इसमें मतलब क्या क्या चीज़ जो है एक डेयरी फार्म में होनी चाहिए। तो इस साइलेज के लिए जगह हो तो कितनी हो, 100 जानवरों के लिए कितनी जगह होनी चाहिए। तो इसके लिए बाकी भी जो चीज़ जानवरों के लिए ज़रूरी होती है उन सारी चीज़ों का जो है वो मतलब एस्टिमेट जो खर्चा है वो आपको बताएंगे। तो दोस्तों इनमें मतलब खर्चा जगह का खर्चा जगह कितनी होनी चाहिए और इसके ऊपर कितनी जगह पे शेड होना चाहिए और कितनी जगह जो है वो ओपन होनी चाहिए। तो दोस्तों इसमें शेड जो तैयार करते हैं इसके लिए किस चीज़ से तैयार होता है और कौन कौन सी चीज़ जो है इसके लिए मतलब किस तरह का होना चाहिए। मतलब जैसे ये मैं आपको दिखाता हूँ कि ये सामने इन्होंने ये इस तरह पोल लगाए हुए हैं। तो ऊपर ये इसकी छत है। छत मतलब किस तरह की होनी चाहिए मैं आपको दिखाता हूँ। अगर आपको ये नज़र आ रही हो थोड़ी जूम करके कि इन्होंने ये इस तरह पाइप वगैरह लगा के तो इसके ऊपर ये लगाई हुई है। इनके जो काने की सिकरी जिसको कहते हैं वो डाली हुई है। वो डाल के इसके ऊपर फिर इन्होंने छापर बिछा के मट्टी डाली हुई है। मट्टी डाल के तो इसकी मतलब लिपाई की है। वो इसका उनके इनके से फ़ायदे पूछते हैं। बाकी इनका जो तो ये बताते हैं भाईजान, ये ज़रा बताएंगे ये पोल जो है ये सामने वाला ये वाला इसकी कितनी लंबाई है। ये जो पिलर्स आपको नज़र आ रहे हैं ना स्ट्रेट, जी ये तकरीबन 18 फुट इसकी लंबाई है और 12 गेज में है। ये 12 गेज में। बाकी जितना भी शेड आपको नज़र आ रहा है बाउंड्री वाल वो 14 गेज में है। 14 और गेज जो में। इसकी जो छत है वो हालो पाइप से लगी हुई है। हालो पाइप इन्हें कहते हैं। जी इसमें जो स्ट्रेट लगे हुए हैं वो 1.5 बाय 3 के हैं। जी। बाकी ये जो सपोर्ट्स आपको नज़र आ रही हैं ये 2.5 बाय 3 की हैं। सही। दोस्तों इसकी छत जो है थोड़ी ज़्यादा ऊंचाई पे रखी जाती है क्योंकि ताकि जो तपश है वो नीचे ज़्यादा ना आए। तो और उसके ऊपर फिर हमने चिकें रखी हुई हैं। चिकों के ऊपर शॉपर बिछाया था। जी। शॉपर के ऊपर फिर इनकी लपाई की हुई है मिट्टी से ताकि वो ठंडा रखे, ठंडा रखने के लिए। सही है बिल्कुल। बाकी इसमें क्रॉस वेंटिलेशन भी आपको नज़र आ रही है। और ये कि ये हमने नज़र आ रहा है स्लोप भी दिया हुआ है इसमें कि जब बारिशें होती हैं तो पानी जो है वो वापस उधर गिर जाता है। जी बिल्कुल, बहुत अच्छा बनाया गया। तो बाकी दोस्तों ये आपके सामने बिल्कुल ये साइडों पे दोनों साइडों पे खुरली वगैरह बनाई गई हैं। इधर भी इधर बड़े जानवर हैं, इधर छोटे हैं। तो बीच में ये जगह जो है खाली रखी गई है ये गुजरने के लिए रास्ता और इनको चारा वगैरह डालने के लिए। तो उसके बाद ये पाइप इस तरह लगाए गए हैं कि ये देखें जानवर इधर से अपना इनको चारा मतलब अपना गर्दन खा लेते हैं। उसके बाद ये बड़े जानवरों के लिए तो भी इनका मतलब ब्रेक टाइम है। तो दोस्तों ये इस साइड पे आपको पहले दिखाते हैं। इस साइड पे ये पानी के लिए बना हुआ है हौज़। तो ये देखें दोस्तों इसके अंदर ये भी मतलब पानी का हौज़ जो है इसी के अंदर ही होना चाहिए। तो दोस्तों ये हौज़ है ये तकरीबन 8 फुट जो लंबाई में और तकरीबन 3 फुट तक चौड़ाई में है। तो दोस्तों ये पानी से भर दिया जाता है ताकि जानवर जो हैं वो खुद ही इसी के अंदर, और ये शेड के अंदर होना लाजमी है। तो इसके बाद ये दिखाते हैं कि बच्चों के लिए इन्होंने क्या इंतज़ाम किया है। ये मैंने तो वैसे पहली दफ़ा देखा है, आप लोगों से शेयर करते हैं ताकि क्योंकि अच्छा काम है ये भी। तो दोस्तों ये ज़रा इसे इधर क्यों इनके लिए किया जाता है ये इंतज़ाम। ये इस वजह से कि जब ये दूध पीते हैं ना तो मिट्टी खाते हैं तो इस वजह से इसमें इनकी प्रोटेक्शन रहती है। अच्छा। तो और दूध हम इन्हें ना फीडर से पिलाते हैं तो ये यहीं रहते हैं फिर इनकी यहीं सही रहते हैं। एक के अंदर ये कितने तकरीबन बंद हो जाते हैं। तकरीबन 2 आ जाते हैं आसानी दोस्तों एक मतलब ये जो बना हुआ है पिंजरा सा इसके अंदर ये तकरीबन 2 बच्चे जो हैं ये सही आसानी से देखें आपके सामने है कि आसानी से रह सकते हैं। तो ये भी वैसे होना बहुत ज़रूरी है जानवरों की सेहत के, बच्चों की सेहत के लिए। क्योंकि बच्चे होते हैं ये शुरू में मट्टी वगैरह खाते हैं तो इसके अंदर महफूज रहते हैं, ना मट्टी वाला कोई सिस्टम नहीं है, बिल्कुल ये बंद होता है इधर से। तो ये शुरू में तकरीबन 2 महीने तक इसको रखते हैं इधर ही, 2 महीने तक दोस्तों रखते हैं। उसके बाद फिर इन्हें इस जंगले से निकाल देते हैं। तो उसके बाद इन्होंने ये बाहर वाली साइड पे ये लगाई हुई है जैसे जंगला जिससे कहते हैं। ये इधर से दरवाज़ा है ऐसे ही फिर साथ साथ वो तक
दोस्तों ये जंगले पे भी तकरीबन जो है, एक जंगले पे तकरीबन 8-10 हज़ार रुपये खर्चा होता है, तो ये भी वैसे होना चाहिए। उसके बाद ये बिजली के पोल वगैरह इन्होंने बीच में मतलब बिजली के बल्ब शल्ब लगाए हुए हैं रोशनी के लिए। तो उसके बाद ये बाकी चीज़ें, जगह तो आपको पता ही है दोस्तों, 1 एकड़ का है शेड, 1 एकड़ का डेयरी फार्म है। उसके अंदर ये तकरीबन 4 कनाल पे, 2 कनाल पे ये शेड है और 2 कनाल जो इन्होंने ओपन रखी हुई है। उसके आगे ये बिजली वाला जो मोटर वाला टोका होता है वो है। दोस्तों ये इनका मतलब 100 जानवर के लिए जो है ना, मतलब 100 जानवर के इंतज़ाम के लिए है ये खर्चा। तो इसके शेड का जो खर्चा है ये तकरीबन 10 लाख रुपया इसका शेड का खर्चा है इसमें। बाकी चीज़ें तो चलो छोटी छोटी हैं, वो भी साथ मिला के ये इन्होंने बनाया हुआ है इसके साइलेज के लिए। तो इसमें साइलेज स्टोर होता है, ये कहते हैं तकरीबन 5-6 एकड़ तक का जो है ना इसके एक में जो स्टोर हो जाता है। और ये भी तकरीबन 5 मरले जगह है। तो इसमें मतलब 5-6 एकड़ और 5 दूसरे में तकरीबन 8-10 एकड़ का जो है ना साइलेज इसमें स्टोर किया जा सकता है। अगर इसको अच्छी तरह स्टोर करें तो ये पूरा साल भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसको। तो इसके बाद दोस्तों ये मशीन लगाई हुई है, ये इन्होंने इधर ये बनाया है इसके लिए कि गाय का जब दूध के लिए इनको ना इधर ला के दूध इनका धोया जाता है। तो दोस्तों ये मशीन है दूध के लिए, तो इसकी प्राइस जो है ये तकरीबन 1.25 लाख रुपया। और इसमें एक टाइम में 2 जानवरों का दूध जो है मतलब निकाला जा सकता है। एक को ये लगाई जाती है और एक के लिए ये है 2 जानवरों के लिए। 2 जानवर इकट्ठे एक टाइम में मतलब इसके साथ दूध दोया जा सकता है। तो उसके बाद बात करेंगे, तो इसका जो टाइम होता है ये टाइम की बहुत ज़्यादा सेविंग होती है इसके साथ। तो ये तकरीबन दोस्तों जो 10 किलो वाला दूध 10 किलो दूध होता है वो तकरीबन 5 से 6 मिनट में, यानी कि 1 मिनट में 2 किलो दूध जो है ना इसके साथ दोया जाता है। तो जैसे दोस्तों 10 किलो वाले 2 जानवर हों तो वो तकरीबन 5 मिनट में 2 जानवरों को जो है दूध इनसे निकाला जा सकता है। तो दोस्तों ये थी एक मतलब डेयरी फार्म के लिए जो चीज़ें ज़रूरी होती हैं और कितना खर्चा तकरीबन होता है डेयरी फार्म के लिए। तो इस चीज़ पे ये वीडियो बनाई थी। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो जो आप लोगों तक पहुँचती रहे, और बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँचता रहे। तो ओके दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। कमेंट करके ज़रूर बताना कि वीडियो कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।